Hi guys, welcome to Manu Education. So this is your CMAT 50-day study plan, week 6 video. So I hope everyone followed till week 5. So let's see what exactly you have to plan for this week. Okay, so ye week mein aapko maximum work aapko karna hai. So nothing but you have to work at least for 5 to 6 hours. So thoda jyada task de raha hu. Definitely abhi tak aapka practice ho chuka hai. So you have almost complete 60 to 70% syllabus. तो 60 to 70% सिलेबस कंप्लीट हो गया. वी विल कवर ऑलमोस्ट 15 to 20% सिलेबस इन दिस वीक. सो लेट्स सी इन डिटेल्स. सो बिफोर गोइंग टू स्टार्ट मैनुअल लॉन्च बैचेस फॉर एमबीए सीट एंड सीमैट एग्जामिनेशन. इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर सीमैट एग्जामिनेशन फॉर 2022, सो देन वी हैव लॉन्च वन बैच एमएलकॉम पायलट 2022. सो इफ यू वांट टू जॉइन यू कैन कॉन्टैक्ट ऑन दिस नंबर 8828581455. बैच रिसेंटली लॉन्च हुआ है. सो जैन 2022 में बैच लॉन्च हुआ है. सो यू कैन जॉइन दिस बैच. जस्ट यू हैव टू कॉन्टैक्ट ऑन दिस नंबर 8828581455. Or else you can visit our website www.manuredu.com/mbaentrance. So what exactly you will get in this batch? You will get live classroom access, you will get ebooks, then shortcut tricks will be provided to you, then doubt classes are there, recorded video will be you will get, then topic tests, mock tests are there, then WhatsApp group will be formed for you where mentor will guide you. 10,000 plus questions are there and mentorship will be provided you. Just you have to contact on following number and you can book your seat now. And you will get two work. One is nothing but pre-work and post-work. So once you get access, you will have a pre-work. So pre-work kya karna hai aapko? Recorded videos dekhne hai, so that you will able to understand the each and every concept in detail. And post-work mein aapko live lecture attend karna hai, then you have to solve questions from e-books and handouts. Then uske baad topic test hai, mock test hai, ye aapko post-work mein karna hai. Now let's start with the week 6 study plan. So first day is nothing but your Monday. Monday mein aapko kya karna hai? VRC ka kuch nahi karna hai. You have to focus on mixture and allegation. Okay, quant mein mixture and allegation karna hai aur puzzle start karna hai. Okay, puzzle ek thoda difficult part hota hai. But if you see logic mein, agar CMAT ka previous year paper check karte ho to puzzle bahut kam pucha hai unhone. Almost bahut bahut kam pucha hai. So puzzle ek dominating part nahi hai yahan pe. CMAT exam dete ho to CMAT mein ye puzzle itne zyada nahi puchte. Lekin yahi agar aap MBA CET ke exam ke liye prepare bhi kar rahe ho, dono exam ke liye prepare karo, so in that case aapko matrix puzzle karne hain. Okay, karne matlab in detail karne hain. Okay, so yahan pe aapko puzzles matrix puzzle karna hai. Same thing you need to do in Tuesday also. So same thing aapko yahi repeat karna hai. So one more thing you need to do is nothing but mixture and allegation ka jo bacha hua part rahega wo aapko quant ka वो आपको ट्यूसडे में करना है. तो सेम थिंग यू नीड टू डू इन ट्यूसडे. सो मंडे एंड ट्यूसडे के लिए वर्क आपका सेम ही है. तो मिक्सचर एलिगेशन अच्छे से कंप्लीट करो. ओके, एंड पजल आपको कंप्लीट करना है. मैट्रिक्स बेस्ड पजल, ओके, प्रोफेशनल बेस्ड, ओके, ये सब पजल्स आपको कंप्लीट करने हैं मंडे एंड ट्यूसडे को. मैं वेनसडे इज बुक फॉर वीआरसी. सो नथिंग बट आपको जम्बल्ड पैराग्राफ, और थर्सडे को भी जम्बल्ड पैराग्राफ करना है, एंड डेटा सफिशियंसी आपको स्टार्ट करना है. तो डेटा सफिशियंसी के क्वेश्चन आपको प्रिपेयर करना है on from Wednesday. So Wednesday, Thursday and Friday, so 3 days you have to give for data sufficiency. We can expect one or two questions from this set in examination. So data sufficiency is most important. Okay, do bhi question puche jate to 8 marks se le aata hai. Okay, so one question is for 4 marks, so that's why it is most important. Friday is nothing but aapko kiske liye devote karna hai. Friday aapko geometry ke liye dena hai. Okay, and one more thing is nothing but Thursday mein aapko economics read karna hai. Okay, economics एक दिन में आराम से हो जाएगा, बिकॉज डेटा सफिशिएंसी यहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको. तो डेटा सफिशिएंसी के आपको अगर डिवोट करना है तो कैसे करना है, आपको पैराजम्बल 1 आवर देना है, डेटा सफिशिएंसी के लिए 1 आवर देना है, एंड इकोनॉमिक्स 2 to 3 आवर्स आपको मेजरली इसको देना है. एंड जस्ट यू हैव टू रीड 2 or 3 times इसको रीड करो, दैट्स इट. इकोनॉमिक्स में ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, लेकिन 1 or 2 questions यू कैन एक्सपेक्ट. लास्ट ईयर ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, तो 2 to 3 questions यू कैन एक्सपेक्ट इन फ्रॉम इकोनॉमिक्स. ओके, फ्राइडे में अगेन मैंने जो बताया था ज्योमेट्री आपको प्रिपेयर करना है, एंड डेटा सफिशिएंसी. सैटरडे को आपको टाइम मिलेगा फॉर ज्योमेट्री. सो ज्योमेट्री के जो रिमेनिंग पार्ट है वो आपको कर लो, एंड माय एडवाइस इज नथिंग बट मेंसुरेशन स्टार्ट कर दो सैटरडे को. ओके, बट अगर आपके पास टाइम नहीं है देन जस्ट डू ज्योमेट्री पार्ट ओनली. ज्योमेट्री पार्ट को अच्छे से कंप्लीट कर लो 2 दिन में. क्वांट इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट सेक्शन फ्रॉम सीमैट, बिकॉज क्वांट अगर जिसका वीक रहेगा उसका सीमैट थोड़ा सा डिफिकल्ट जाएगा, थोड़ा नहीं बहुत अच्छा खासा डिफिकल्ट जाएगा. सो दैट्स वाई वी हैव टू फोकस ऑन क्वांट, एंड सेकंड इज नथिंग बट जीके. बाकी के पार्ट अगर देखते हो तो बाकी के सेक्शन देखते हो तो विच इज वन ऑफ द ईजिएस्ट टाइप सेक्शन. ओके, सो वी आर सी बहुत ईजी होता है, एंड लॉजिक बहुत ज़्यादा ईजी होता है. सो ट्रस्ट मी गाइज, क्वांट और जीके अच्छे से फोकस करो, यू कैन रॉक इन दिस एग्जाम. 300+ स्कोर डेफिनेटली आपका मिलेगा. सो जस्ट फोकस ऑन दिस 2 सेक्शन मैक्सिमम. देन फ्लोर अरेंजमेंट में आपको स्टार्ट करना है सैटरडे को. फ्लोर अरेंजमेंट के क्वेश्चन बहुत ईजी होता है. ओके, तो
ये आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है. डोंट सॉल्व डिफिकल्ट लेवल क्वेश्चन, जस्ट सॉल्व इजी टू मॉडरेट लेवल क्वेश्चन, दैट्स इट. डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चन सीमैट के लिए इतने डिफिकल्ट इन डेप्थ नहीं आएंगे, बट यू कैन एक्सपेक्ट इजी टू मॉडरेट लेवल क्वेश्चन. ओके, एंड द संडे इज नथिंग बट अगेन संडे इज फॉर वीआरसी, इडियम्स एंड फ्रेजेस, और जीके आपको करना है साइंस. साइंस पे लास्ट ईयर साइंस पे दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे, सो वी कैन एक्सपेक्ट सेम एनालिसिस इन दिस ईयर ऑल्सो. सो एक भी क्वेश्चन आता है तो भी हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, बिकॉज वन क्वेश्चन इज ऑल्सो फॉर 4 मार्क्स. तो कोई भी क्वेश्चन हम लोग को छोड़ना नहीं है. एटलीस्ट टारगेट रखो 25 out of 25 तो नहीं ले सकते, लेकिन एटलीस्ट टारगेट रखो 25 में से मुझे 20 तो क्वेश्चन मेरे से सॉल्व होने ही चाहिए. सो जीके इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. इफ यू एबल टू सॉल्व 20 क्वेश्चन, डेफिनेटली आपके 80 मार्क्स यहाँ पे कन्फर्म हो गए. बाकी के आपका मार्क्स आपको बाकी के सेक्शन से निकालना है. सो जस्ट फोकस मैक्सिमम ऑन दिस पार्ट. ओके, जीके एंड क्वांट, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. एंड द स्टैटिक पार्ट इज अगेन सेम, जो मैंने एवरी टाइम बताते रहता हूँ. आपको दो न्यूज पेपर पढ़ने हैं, इकोनॉमिक टाइम्स एंड द सेकंड इज नथिंग बट द हिंदू. द हिंदू में से आपको करंट अफेयर्स की बहुत हेल्प हो जाएगी, एंड द इकोनॉमिक टाइम्स से आपको मैक्सिमम आपका जो आरसी का पार्ट है वो आपका कवर हो सकता है इकोनॉमिक टाइम्स से. एंड स्पीड मैथ इज अगेन द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जिसके लिए आपको डेली 10 मिनट्स एटलीस्ट देने हैं, एंड न्यूज पेपर रीडिंग के लिए आपको 20 मिनट्स देने हैं. सो दिस इज वॉट एग्जैक्टली यू हैव टू डू इन दिस वीक 6. सो ट्रस्ट मी गाइज, अगर आप इसको प्रॉपरली इंप्लीमेंट करते हो, डेफिनेटली यू विल बी इन द टॉप 2% जिनको अच्छे से स्कोर आ सकता है. जो स्टूडेंट्स 99% से ऊपर जा सकता है. सो दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो, एंड इफ यू वांटेड टू जॉइन अवर बैचेस, देन वी हैव लॉन्च 2 बैचेस. वन इज नथिंग बट ऑनलाइन एंड लाइव क्लासेस, एंड अदर इज नथिंग बट क्लासरूम कोचिंग. सो इफ यू वांटेड टू जॉइन, जस्ट कॉन्टैक्ट ऑन दिस नंबर 8828581455. एंड इफ यू वांटेड टू जॉइन क्लासरूम कोचिंग, देन वी हैव 3 सेंटर. वन इज एट बोरवली, सेकंड वन इज एट वसई, एंड थर्ड वन इज दादर. सो यू कैन कॉन्टैक्ट ऑन दिस नंबर रिस्पेक्टिवली, एंड यू कैन बुक योर सीट नाउ. You can also follow us on social media handles. We are on YouTube, Facebook, Instagram and Telegram. Check the link in the description. And we have launched a specific YouTube channel related to MBA entrance. Kindly subscribe this channel now so that you will get all updates related to MBA exams immediately. And if you have any query related to admission process, check the Google form link in the description. Usko fill kar dijiye. Definitely a counselor will going to help you regarding your admission process. So thank you so much and all the best for your exam.